आज हम जा रहे थे घूमने, मौसम देखिए कितना अच्छा है, लेकिन एक पंगा पड़ गया, हमारा गाड़ी का टायर फट गया। तो ये देखिए सच में फट गया टायर, ये देखिए। तो हम जरा घूमने जा रहे थे, मौसम बड़ा अच्छा है, तो अब चलिए बदलते हैं टायर। तो अब टायर बदलने के लिए पहले हमने निकाल लिया नया टायर, ये देखिए नया जो निकला गया। तो अब इसको जैक को ऐसे लगा के यहाँ पे देख लेना, यहाँ पे लाइन होती है, ये देखिए यहाँ पे एक लाइन होती है, तो उसमें इसको एडजस्ट कर लेना है। ये देखिए इतनी लिफ्ट हो गई गाड़ी, जैक घुमाना। तब मम्मा घुमाने लगे जैक। दांतों का काम करते करते ये मैकेनिक बन गए हैं। वो तो लिया छोड़ दो बस, हो गया लिफ्ट हो गया। 28 जुलाई तक। अच्छा अब ये हो गया। अब हवा चेक करनी है कि इसमें टायर में हवा कितनी है। कितनी है? 30 करनी है। गुरदासपुर सिटी है ये। टायर रख दिया, अब ये हो गया तैयार। ट्रक की आवाज आनी चाहिए। टक नहीं होगा, इसको कसते रहना है, ये कभी भी खुल सकता है चलते हुए। अपनी मुँह जो ढीला होगा